तुम सबका ना एक ऐसा दोस्त जरूर होगा जिस पे झाट कोई साइकिल भी नहीं है, लेकिन वो तुम्हारी नई गाड़ियों में ऐसे कमी निकालेगा जैसे मानो खुद की लैम्बोर्गिनी और फरारी बगीचे में पार्क करके आया हो। मैंने अभी 1.5 लाख की एक बाइक खरीदी। मेरे दोस्त ने बोला भाई मुझे एक चक्कर देना। मैंने ले भाई तू भी चला। थोड़ी देर चलाने के बाद कहता भाई इसमें ना उस गाड़ी की जैसा पिकअप नहीं है, इसमें ना ये कमी आ रहा है, मतलब फालतू को कंपैरिजन करने लगा। अबे भोसड़ी के, मैंने तुझे गाड़ी चलाने को दी, कमी निकालने को किसने बोला? बेंचो तेरे खुद के पास झाट कुछ नहीं है, तुझे हक किसने दिया मेरी गाड़ी में कमी निकाले?